हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्लम्बर कटिंग के बारे में। देखिए यहाँ पे मैं कटिंग किए हैं। ये मेरा बाहर का पॉइंट हो गया और मैं बाथरूम में भी कटिंग किए हैं। ये मेरा बाथरूम हो गया। देखिए इस यहाँ से मैं कटिंग किए हैं, तो यहाँ पे एक नल का पॉइंट देंगे। ये पहले झिल्ली काट चुके हैं, अब इसमें फिटिंग करने जा रहे हैं। तो ये मेरा कटिंग हो चुका है। देखिए ये पूरा कटिंग कर चुके हैं। यहाँ पे एक नल का पॉइंट रहेगा, ये मेरा शावर का पॉइंट हो गया। यहाँ पे दो नल का पॉइंट रहेगा, ये मेरा गीजर का पॉइंट है। और देखिए ये पूरा कटिंग कर चुके हैं, तो अब फिटिंग करने जा रहे हैं।